वेलकम दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर। और देखिए हमारे पास एक गाड़ी आई है स्विफ्ट VDI डीजल है और वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। इसके सेल्फ में प्रॉब्लम था, इसलिए सेल्फ अभी खोला गया है और बनने के दिया गया है सेल्फ को। लेकिन इससे पहले भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो सेल्फ बंद करके आ रहा है तो लगा करके इसको फिर सेल्फ मार के देखते हैं कि स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा। आपका पूरा प्रोसेस दिखलाएंगे इस गाड़ी का स्टार्ट नहीं होने का क्या कारण है। देखिए दोस्तों, हमारा सेल्फ कसा गया है और इसको सेल्फ मारने के बाद भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो मुझे लग रहा है कि इसका टाइमिंग चैन या केम शाफ्ट टूट गया है। इसका आपको इंजन का साउंड हम आपको सुनाते हैं। मारो, सेल्फ मारा। ये देखिए कैसा है, बात कर और एक और मार दो। देखिए कैसे कर रहा है, बस कर। और इसका दोस्तों टाइमिंग खुलेगा, केम सब खुलेगा। देखते हैं कहाँ प्रॉब्लम निकलता है। बने रहिए मेरी वीडियो में। देखिए दोस्तों, जग इसका निकल गया है और गाड़ी को अब हम लोग ऊपर ले जा रहे हैं क्योंकि इसमें टाइम लग जाएगा 1-2 दिन। तो गाड़ी को बाहर से अंदर लगाने का प्रोसेस। देखिए दोस्तों, कल ही हम लोगों ने इसमें डाल दिया था ब्रेक कॉयल क्योंकि इसका इंजेक्टर खुल जाए। और सबसे इसमें जो मेहनत का काम सबसे ज़्यादा होता है इंजेक्टर का। इंजेक्टर अगर आसानी से खुल जाए तो सब कुछ खुल जाता है। अब देखते हैं इसका इंजेक्टर में परेशानी निकलता है या नहीं, और आगे बने रहिए। देखिए दोस्तों, हमारा चेम्बर खुल गया है। दिखाओ चेम्बर। देखिए हमारा चेम्बर खुल गया है और इधर टाइमिंग खोलने का प्रोसेस जारी है। कैसे दिखाएं, देखिए हमारा हैंडल का एडजस्टर खुल गया। ये फड़े को दे वाला इस फड़े हां। देना जाएगा।
नीचे डाले कूलेंट गिर रहा था, पहले कूलेंट खुल गया, देख सकते हैं कूलेंट खुल गया, वहाँ कूलेंट गिर रहा है। नीचे वहाँ यहाँ डाले कूलेंट गिर रहा था, सकते हैं आप अच्छे से। तो इसका टाइमिंग का पूरा बोल्ट खुल गया है। अब टाइमिंग कवर को निकाल नीचे से, देखिए हमारा टाइमिंग खुल चुका है। देखिए दोस्तों, हमारा टाइमिंग कवर हट गया है और इससे गाड़ी में ये देखिए टाइमिंग चेन जो है कितना लूज हो चुका है, देखिए। और यही रीज़न है कि ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो देखिए गाड़ी का टाइमिंग चेन में बहुत ही एकदम ढीला हो चुका है। हेलो, डीजल के टाइमिंग चेन होता है, डीजल गाड़ी के टाइमिंग चेन गाड़ी में ना सुन रहा है तो बताएगा कि चल ठीक है, खोल रहे हैं। ज्यादा भीड़ भाड़ मत लगाइए दुकान में, आप लोग बाहर रहिए। काला आ रहा है नाजिम के बहन सर, ना तो इनके गाँव के हम लोग इधर छकवा रहा है इधर देखिए दोस्तों। हाँ, खोल दे उसको। टाइमिंग लगा। देखिए दोस्तों, हम लोग इसका टाइमिंग चेन लगा करके देखें, क्योंकि टाइमिंग चेन बहुत लूज़ था। टाइमिंग चेन लगाने के लिए इसको हम लोग को केम और क्रैंक दोनों लॉक करना पड़ेगा। तो देखिए केम हम लोगों ने यहाँ लॉक कर दिया है, एडजस्ट केम यहाँ लॉक किया और इनटेक केम को देखिए इस जगह लॉक कर दिया है। और क्रैंक देखिए हम लोग यहाँ लॉक कर देंगे। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ मेरा एलेंकी, इसमें क्रैंक लॉक हो जाएगा फ्लाई व्हील में। और ये मेरा टाइमिंग हो गया, यहाँ टाइमिंग क्रैंक का टाइमिंग फ्लाई व्हील में हो गया। और ऊपर देखिए हम लोग यहाँ कैम लॉक कर दिए, यही इसका टाइमिंग हो गया। और अब टाइमिंग चेन लगाने का पूरा आपको दिखलाएंगे। पहले तो टाइमिंग चेन लगा करके देखते, क्योंकि टाइमिंग चेन बिल्कुल लूज था। केम हमारा तो कहीं से टूटा हुआ दिख नहीं रहा है। तो ऐसे भी गाड़ी बहुत ज़्यादा चल चुका है, 1,81,000 81,000 किलोमीटर चल चुका है। और एक बार भी इसका टाइमिंग चेन चेंज नहीं हो पाया है, जबकि 80,000 किलोमीटर 1,00,000 किलोमीटर पहुँचते पहुँचते इसका टाइमिंग चेन को चेंज करना होता है। तो आइए आपको दिखाते हैं आगे, मेरे वीडियो में बने रहिए। और हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए। इसी तरह आपको नए वीडियो के साथ आपके सामने आते रहेंगे। देखिए दोस्तों, हम लोग टाइमिंग चेन ओरिजिनल मारुति का टाइमिंग एडजस्टर और ये सॉकेट है क्रैंक का, तीनों हम लोग ओरिजिनल मंगवा लिए हैं। और अब इसको फिट करने का दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, हमारा टाइमिंग चेन देखिए, दोनों टाइमिंग चेन लगा दिए हैं, नया और पुराना। और देखिए टाइमिंग चेन कितना दिया है। ये देखिए पुराना वाला देखिए कितना लमड़ गया है, इसी कारण डिस्टर्ब हो रहा था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। देखिए ये हमारा पुराना है और ये वाला नया है।
और देखिए ये देखिए नीचे आने के बाद देखिए, ये देखिए नीचे आने के बाद देखिए पुराना वाला 2-3 सूता बड़ा लग रहा है, यही कारण है। देखिए दोस्तों टाइमिंग चेन हम लोगों ने लगा दिए हैं और अब ये हमारा रजिस्टर देखिए रजिस्टर हमारा एडजस्टर भी लग गया और अब लगाएंगे टाइमिंग कवर। देखिए हमारा टाइमिंग बना के कंप्लीट हो चुका है और देखिए दोस्तों प्रॉपर तरह से मेरा टाइमिंग चेन एडजस्टर और नीचे का बाईपास में छोटा वाला पिनियन सब हम लोगों ने चेंज कर दिया है, टाइमिंग पर भी बांध दिया है। देखिए हमारा लॉकिंग सिस्टम भी कंप्लीट। और अब टाइमिंग प्लेट लगाने का प्रोसेस देखिए। चल आने दे आने दे आने दे आंदे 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 नीचे बैठाओ। अच्छा दोस्तों हमारा टाइमिंग लेके बैठ गया। देखे ना हमें कहाँ से अभाव हो रहा है, तो तेरा से कोई मतलब ना वो नया कोई मन नहीं है। हमने घसका दे ऑन कर। देखिए दोस्तों हमारा सारा कुछ फिट हो गया है, अब गाड़ी को स्टार्ट करने के पोजीशन में है। मारता मार हाँ बस मार मार देखिए दोस्तों हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया। देखिए दोस्तों हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। देखिए और देखिए दोस्तों गाड़ी कितना चला हुआ है, 1,79,602 किलोमीटर चला हुआ है और गाड़ी का टाइमिंग चेन नहीं चेंज हुआ था, इस कारण गाड़ी बंद हो चुकी थी। और देखिए टाइमिंग चेन वगैरह हम लोग चेंज किए हैं, गाड़ी स्टार्ट हो गया है। तो देखिए दोस्तों RPM हमारा गाड़ी स्टार्ट हो चुका है।
कॉमन है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और इसी तरह नए वीडियो के साथ फिर आपके सामने हाँ हाँ आते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।